أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین وعلی من تبعہم بإحسان الی یوم الدین اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما گرامی قدر والماء کرام جمعیت و جماعت کے ذمہ داران مساجد کے ذمہ داران مدارس کے ذمہ داران انجمنوں اور اداروں کے ذمہ داران اسلامی بھائیوں نوجوان دوستوں بزرگوں عزیز بچوں پردہ نشین ماؤں اور بہنوں ہمارا آج کا یہ پروگرام 30 جنوری 2016 بروز ہفتہ بعد نماز عصر تائشہ اس مسجد مسجد خلیل اللہ آر ٹی نگر میں ضلعی جمعیت اہل حدیث بنگلور اربن کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے اور جس کا اہتمام مسجد خلیل اللہ کے ذمہ داران نے کیا ہے میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ان تمام کے خدمات کو قبول فرمائے حضرات گرامی آپ نے جمعیت کی آواز پر لبیک کہا علماء کرام کو سننے کے لیے تشریف لائے یقیناً یہ جماعتی غیرت اور جماعتی حمیت کا ثبوت ہے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیشہ ہمارے اور آپ کے درمیان جماعتی غیرت کو باقی رکھے آج کے پروگرام کا جو عنوان رکھا گیا ہے اصلاح معاشرہ اصلاح معاشرہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ معاشرے میں جو برائیاں پائی جاتی ہیں معاشرے میں جو گناہ کے کام کیے جاتے ہیں معاشرے میں جو کام کتاب و سنت کے خلاف ہوتے ہیں ان کی اصلاح کیا جائے اس کو ہم اس مثال کے ذریعے سے سمجھ سکتے ہیں کہ کسی بھی بیماری کا علاج کرنا جب تک بیماری کی تشخیص نہ ہو بہت مشکل ہوتا ہے الحمدللہ آج زمانہ ترقی کر گیا ہے اور کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے جو اسپیشلسٹ ہوتا ہے
अच्छा होता है, तजर्बाकार होता है, वो यूं ही किसी मरीज का इलाज नहीं करता है। वो सबसे पहले बीमारी की तशखीस करता है कि इसके अंदर बीमारी क्या है, इसके अंदर परेशानी क्या है, और बीमारी परेशानी मालूम होने के बाद इलाज करना बहुत आसान हो जाता है। हज़रात ग्रामी, इस सिलसिले में अगर हम देखें तो माशरे में वो कौन सी बीमारियां हैं जिसकी इस्लाह की ज़रूरत होती है, तो हम देखते हैं कि पूरा जिस्म बीमारियों से भरा हुआ है। एक ऐसा शख्स जिसको हर बीमारी हो, हार्ट का प्रॉब्लम है, शुगर का प्रॉब्लम है, ब्रेन का प्रॉब्लम है, हर तरह की बीमारियां, लीवर का प्रॉब्लम है, उस आदमी का इलाज करना बहुत मुश्किल होता है। क्योंकि जब बीमारियां ज़्यादा हो जाती हैं तो एक बीमारी का इलाज करो तो उसका साइड इफ़ेक्ट हो जाता है, दूसरी बीमारी पर भी फर्क पड़ता है। तो बीमारियां जितनी ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं इलाज उतना ही ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आज का जो हमारा उन्वान है, इस्लाहे मुआशरा, मुआशरे की इस्लाह कैसे हो, तो हम पहले ये पता लगाएंगे कि मुआशरे में बुराइयाँ क्या हैं। इस सिलसिले में अगर हम गौर करें तो इबादात में कमी है, बुराइयाँ पाई जाती हैं, मामलात में हैं, अखलाकियात में हैं, ईमानियात में हैं, गर्जे की हर तरह की बुराइयाँ इस वक्त मौजूद हैं, और तमाम बुराइयों का बैक वक्त इलाज करना बहुत मुश्किल है। इसलिए बहुत सारे उलमाए किराम को मुख्तलिफ अनावीन और मुख्तलिफ मजामीन पर गुफ्तगू करने का मौका दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझसे पहले 7 मुअज्जज़ उलमाए किराम ने अहम और वक्त के सुलगते हुए मौजू पर खिताब किया है। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इन उलमा की खिदमात को कबूल फरमाए, जिन्होंने बड़ी मेहनत करके, बड़ी मशक्क़त करके, अपनी तमाम तर मसरूफियात को बालाए ताक रख करके हमारे इस मजलिस में शरीक होकर के हमारी हिम्मत अफजाई की, मजलिस की रौनक को बढ़ाया और आप हजरात के सामने किताब व सुन्नत की बातें की। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इन उलमा की हर तरह से हिफाजत फरमाए, इनको सेहत व तंदुरुस्ती इनायत फरमाए और इनसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की तौफीक इनायत फरमाए। हजरात गिरामी, आज हमने जिन अलामीन पर इजमालन सुना है, मस्जिद का मकाम, ख़ानदान की तामीर में औरतों का किरदार, ज़ुबान की हिफाजत, हुस्ने अखलाक, दाइश की हकीकत, मेहमान नमाजी और दीन में मामलात की अहमियत, हर एक एक अहम मौजू है। मैंने बताया कि जब बीमारियां ज़्यादा होती हैं तो इलाज मुश्किल होता है, और घड़ी की सुई बार बार मुझे ये इशारा दे रही है कि मैं अपनी बातों को ज़्यादा तवील न करूं। मेरे भाइयों, कुछ बातों की तरफ इशारा करूंगा कि अगर उनकी तरफ हम ध्यान दें, तवज्जो दें, तो बहुत सारे माशरे की बुराइयों की इस्लाह हो सकती है। जिसमें से अहम बात यह है कि हमारे मुसलमानों में बदगुमानियाँ बहुत पाई जाती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बदगुमानी करने से मना किया। हमारा अपना मामला है, आपका अपना मामला है, हमारे और आपके ताल्लुकात नहीं हैं। आप हमारे बारे में कोई भी चीज़ गलत सोच लेते हैं, कोई भी गलत जहन बना लेते हैं, कोई भी गलत तसव्वुर कर लेते हैं। ये बड़ी तेज़ी के साथ मुस्लिम माशरे में ये बात फैल रही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या अय्युहल लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न इन बाज़ज़्ज़न इस्मुन। अय ईमान वालों, ज़्यादा बदगुमानी करने से बचो, इसलिए कि बाज़ बदगुमानियाँ गुनाह हैं, बाज़ गुमान गुनाह है। लेकिन आज हमारा हाल ये है कि हम बदगुमानियों में पड़े हुए हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इय्याकुम वज़्ज़न फ़इन्नज़्ज़न अकज़बुल हदीस, अपने आप को बदगुमानी से बचाओ, इसलिए कि बदगुमानी ये सबसे बड़ा झूठ है। तो जितने भी मुसलमान भाई बहन छोटे बड़े बैठे हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि अपने जहन को साफ रखें। हम अपने जहन को साफ रखेंगे इंशाअल्लाह मुआशरे की एक हद तक इस्लाह हो सकती है। इसी तरीके से जासूसी करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे फरमाया वला तजस्सुसु, जासूसी ना करो। जासूसी भी एक बड़ा मसला है। हम
एक दूसरे के पीछे लगे रहते हैं, ये कहां जाता है, किससे मिलता है, क्या बात करता है, कैसे इतना तरक्की कर गया, वजह क्या है, इसकी आमदनी क्या है, इसकी तनख्वाह तो सिर्फ 5,000 रुपए है, ये लाखों में कैसे चला गया। मेरे भाइयों एक बात हमेशा याद रखो, जासूसी बदगुमानी ये इंसान के ईमान के लिए बहुत ही जहर है। हर वो चीज जो आपको नजर आए वही हकीकत नहीं हुआ करती है। आदमी का बैकग्राउंड होता है, आदमी की अपनी एक पोजीशन होती है। आप जो हमको दिखाई दे रहे हैं वही आप हैं, ये हमें मालूम नहीं आपका बैकग्राउंड क्या है। आप लाखों में हैं, करोड़ों में हैं, अरबों में हैं, ये आपको मालूम है। फिर जब आपका बैकग्राउंड हमें नहीं मालूम है तो एक दूसरे का बैकग्राउंड जब आदमी तरक्की करता है तो आप उसके ताल्लुक से बदगुमान क्यों होते हैं। हो सकता है उसके बाप दादा ने लाखों और करोड़ों की प्रॉपर्टी छोड़ी हो, लेकिन वो आपके बीच में आम इंसानों की तरह रहता है। हो सकता है उसमें इसके इखलास का अमल दखल हो। किसी के बारे में बदगुमानी करना, किसी के बारे में जासूसी करना, किसी के खुफिया मामलात को पता लगाना, ये आज मुसलमानों का एक आम सेवा हो गया है। हमें इससे बचने की ज़रूरत है, हम इसमें तफसील में नहीं जाएंगे। इसी तरह से गीबत और चुगली करना, आज हमारा हाल ये है, हम मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं, मस्जिद की नमाज पढ़ने के बाद गेट पर पहुंचते ही हम दूसरों के बारे में गीबत करते हैं, चुगली करते हैं, उसके बुराइयों का, उसकी कमजोरियों का एक दूसरे के सामने बयान करते हैं, जिक्र करते हैं। क्या हम मुसलमान हैं? अल्लाह ताला ने फरमाया वला यगतब बादुकुम बादा, तुम में से कोई किसी की गीबत ना करे। क्या तुम अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना पसंद करोगे? यकीनन तुम ना पसंद करोगे। लेकिन गीबत चुगली ये पहले औरतों का सेवा था, आज मर्दों में भी ये बात आ गई है, और उससे बालातर होकर के मस्जिदों में, दरसगाहों में, खानकाहों में, हुजरों में और अच्छी अच्छी मजलिसों में इन बातों का तस्करा होता है। लोगों की गीबतें की जाती हैं, चुगलियां की जाती हैं, लोगों की पगड़ियां उछाली जाती हैं। हमारा इस्लाम तो हमको ये सबक देता है कि अगर किसी की कमज़ोरी हमें मालूम हो जाए तो हम उसकी कमज़ोरी को छुपा दें और उसके लिए दुआ करें अल्लाह से। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी की कमज़ोरी तुमको मालूम हो गई और तुमने उसकी कमज़ोरी पर पर्दा डाल दिया, अल्लाह ताला कयामत के दिन तुम्हारी कमजोरियों के ऊपर पर्दा डाल देंगे। यह है मुसलमान की शान, यह है मुसलमान का अमल। हम लोगों की कमजोरियां पता लगाते हैं, हम लोगों की कमजोरियों को लोगों के सामने बयान करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती बीवी हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा हजरत सफिया के ताल्लुक से सिर्फ इतना कहती हैं, क्या आप सफिया की बात करते हैं, वो ऐसी हैं ऐसी हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आए आयशा, तुमने एक ऐसी बात कह दी है कि उस बात को अगर दरिया के अंदर डाल दिया जाए तो उसका मजा बदल जाएगा। मेरे भाइयों आज हम जिसकी चाहते हैं पगड़ी उछाल देते, जिसको चाहते हैं जलील कर देते, जिसको चाहते हैं रुसवा कर देते। हमारे पास पैसा है, हमारे पास ताकत है, हमारे पास पावर है, हमारे पास ओहदा है, इसका मतलब ये नहीं कि हम दूसरों की इज्जतों के साथ खिलवाड़ करें। मेरे भाइयों वो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसने हमको पैदा किया है, अभी आपने सुना कौम आद, कौम समूद, कौम नूह, अल्लाह ताला ने कैसे कैसे लोगों को हलाक कर दिया। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने ये वाकयात इसलिए बयान किए हैं ताकि हम उन वाकयात से इबरत और नसीहत हासिल करें। ये वो कौमें हैं जिनको कुव्वत मिली थी, ताकत मिली थी, रुपया और पैसा मिला था, इनके पास पावर था, लेकिन कुछ भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब से इनको बचा नहीं सका। तो हम अपने आप को बचाएं गीबत से, चुगली से। एक सहाबी ने पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम किसी भाई की कोई बुराई बयान करते हैं और उस भाई के अंदर वो बात मौजूद है तो क्या यह भी गीबत है? कहा यही तो गीबत है, यही तो गीबत है। मेरे भाइयों आज भी हमारे सामने कोई शख्स किसी की बुराई बयान करता है और जब हम उससे कहते हैं कि भाई अपने भाई की बुराई मत बयान करो तो कहते हैं नहीं मुझसे, ये हकीकत है, हकीकत है, यही तो गीबत है। और अगर हकीकत नहीं है तो आपने उसके ऊपर इल्जाम लगाया, आपने उसके ऊपर बोहतान बांधा, आपने उसके ऊपर तोहमत लगाई, और बोहतान का मामला गीबत से और चुगली से ऊपर होता है। मेरे भाइयों तो मुआशरे को
डिवाइड करने के लिए, माशरे में बदअमनी पैदा करने के लिए, माशरे में बदमजगी पैदा करने के लिए ये सारी चीज़ें आज आम होती जा रही हैं। इस पर हमको रोक लगाने की ज़रूरत है। इसी तरीके से हसद बढ़ता जा रहा है। हर आदमी अपने भाई को देख कर हसद कर रहा है। एक ही माँ के पेट से पैदा हुए, एक ही माँ का दूध पिए, एक ही बाप के नुतफे से पैदा हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने किस्मत में जो बातें लिखी थी वो रूनुमा हुई। एक अमीर हो गया, एक गरीब हो गया। मेरे भाइयों, ये अल्लाह का मामला है। अल्लाह जिसको चाहता है अमीर कर देता है, जिसको चाहता है गरीब कर देता है। ये अल्लाह का मामला है। लेकिन आदमी अपने दिल में हसद रखता है, यही हसद इंसान को हिलाक और बर्बाद कर देता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इय्याकुम वल हसदा फइन्नल हसदा याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नारुल हतब। लोगो, अपने आप को हसद से बचाओ, इसलिए कि हसद इंसान की नेकियों को बर्बाद कर देता है, जैसे कि लकड़ियां आग जो है लकड़ियों को खा जाती है। आप नमाज पढ़ेंगे, रोज़ा रखेंगे, ज़कात देंगे, सदका खैरात करेंगे, हज उम्रा करेंगे, आपके अखलाक अच्छे हैं, आप सच बोलते हैं, आप झूठ से परहेज़ करते हैं, आपके ताल्लुकात अच्छे हैं, आप कुरान की तिलावत करते हैं, आप दीनी मजलिसों में शरीक होते हैं, लेकिन अगर आपका दिल साफ नहीं है, लेकिन अगर आपने दिल में दूसरों के लिए हसद बचा रखा है, ये नमाज, ये रोज़ा, ये ज़कात, ये सदकात, ये खैरात, ये उम्रा, ये अखलाक, ये आपको कुछ भी फायदा नहीं पहुंचाएंगी। जिस तरीके से आग के अंदर लकड़ियों को डाल दिया जाए, सारी लकड़ियां खत्म हो जाती हैं, इसी तरह आपके सारे आमाल हसद में जलकर खाक हो जाएंगे। और ये इतना खतरनाक जुर्म है मेरे भाइयों। सबसे पहले तबाही की इब्तदा यहीं से हुई। इबलीस ने हसद की बुनियाद पर आदम को सजदा नहीं किया। इबलीस ने हसद की बुनियाद पर आदम को जन्नत से निकलवाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने दूसरे बेटे को कत्ल किया हसद की बुनियाद पर। बस पूरी तारीख भरी पड़ी है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने उनके भाइयों ने हसद की बुनियाद पर उनको ले जाकर कुएं में डाला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर यहूदी ईमान नहीं लाए हसद की बुनियाद पर। लेकिन यही हसद आज हमारे दिल में, हर इंसान हसद से भरा हुआ है। कैसे आदमी तरक्की कर रहा है, कैसे आगे जा रहा है, ये मेरे भाइयों, हसद जिस दिल में हो वो इंसान अच्छा नहीं। इंसान का इंसान से कीना नहीं अच्छा, जिस दिल में कीना हो वो सीना नहीं अच्छा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को तीन मर्तबा एक ही मजलिस में जन्नत की बशारत सुनाई। तीन मर्तबा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत सुनने के बाद एक सहाबी पता लगाते हैं कि वो कौन सी नेकियां हैं जिसकी बुनियाद पर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जन्नत की बशारत सुनाई है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को सुन करके एक सहाबी उनके पीछे लगे, पता लगाया। हदीस लंबी है, आखिर में पता ये चला। उन्होंने कहा, भाई मुझे तो कोई नेकी समझ में नहीं आ रही है, हाँ सिर्फ इतना है कि मैं सोने से पहले अपने दिल को साफ कर लेता हूं, मैं अपने दिल पर कोई बोझ रखकर नहीं सोता हूं और हमेशा अल्लाह से दुआ कर लेता हूं कि ऐ अल्लाह, अगर मैंने किसी के ताल्लुक से कोई गलत किया हो तो आज मेरे दिल को साफ कर दे, और ऐ अल्लाह, अगर मेरे साथ किसी ने किया है तो मैं उसको माफ करता हूं। सिर्फ इतना जुमला, दिल को साफ करके सोना। इस बुनियाद पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नती हैं, और तीन मजलिसों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जन्नत की बशारत सुनाई। आज मुआशरे को तोड़ने के लिए बड़ी तेजी के साथ ये मामला बढ़ता जा रहा है, हसद। इसी तरीके से एक अहम बात मेरे भाइयों, बातें बहुत सारी हैं, कुछ बातें मैं आपको बता देता हूं। बड़ों का एहतराम ना करना, छोटों पर शफकत ना करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 साल जिंदगी उठाकर देख लीजिए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी बड़े के सामने बदतमीजी नहीं की है। आज आदमी काम करता है, एक मस्जिद में अपने जिम्मेदारों को बुरा कहता है, एक जमीयत में काम करता है, अपने जिम्मेदारों को बुरा कहता है, एक कंपनी में काम करता है, कंपनी के जिम्मेदारों को, ट्रस्ट को बुरा कहता है। मेरे भाइयों, किसी को बुरा बना करके हम कभी अच्छा नहीं बन सकते। हमको खुद अच्छा बनकर दिखाना होगा। अल्लाह के वास्ते बड़ों का एहतराम कीजिए, वो उम्र में बड़े हों, ओहदे में बड़े हों। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जो ओहदे वाले हैं उनकी कद्र किया करते थे। आप पूरी तारीख उठा करके देखिए, हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ों का अदब व एहतराम किया है। हज़रत सुमामा बिन अस्साल, ये मामा के गवर्नर हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैदी हैं।
अभी वो हालत कुफ्र में है, लेकिन वो बड़े थे, अपने कौम के सरदार थे, यमामा के गवर्नर थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ कैसा मामला किया, सही बुखारी की हदीस उठाकर देखिए, उलमाए किराम से आपने सुनी होगी। प्यारे नबी फरमाते हैं, यमामा का गवर्नर है, बड़ा आदमी है, इसको तकरीम के साथ मदीने की सरहद पर छोड़ दो। कभी भी बड़े आदमी के साथ हमारे नबी ने कभी बदतमीजी नहीं की, और कभी भी बड़े आदमी को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरों के सामने गलत नहीं कहा। आज हम अपने बड़ों की बुराई अपने छोटों के सामने करते हैं। हम इस बात को भूल जाते हैं कि अगर हम अपने बड़े की बुराई अपने छोटे के सामने करेंगे, इस छोटे के अंदर नफरत पैदा होगी, इस छोटे के अंदर बदगुमानी पैदा होगी। हमारे अपने मामलात हो सकते हैं, हमारी अपनी जिंदगी का एक स्टाइल है, ये सब चीजें हैं, लेकिन हम बड़ों की बुराई छोटों के सामने करें, हमारा इस्लाम इसकी इजाजत हरगिज नहीं देता। एक बड़ा आदमी है, उम्र वाला है, बूढ़ा है, हमें चाहिए कि हम उसकी इज्जत करें, हम उसका एहतराम करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस में बैठे हुए थे, एक बूढ़ा आदमी आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलना चाहता था, जैसे आज हमारी ये मस्जिद भरी हुई है। वो बूढ़ा आदमी, वो बुजुर्ग नबी से मिलने के लिए आगे आते हैं, रास्ता नहीं मिल पा रहा है, सहाबा ने रास्ता देने में ताखीर की। प्यारे नबी ने देखा एक बूढ़ा बुजुर्ग आदमी, मेरे तक पहुँचने में ताखीर हो रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीरना वलम युअक्किर कबीरना। लोगों सुनो, वो शख्स मेरे तरीके पर नहीं है जो छोटों पर शफकत ना करे, जो बड़ों का अदब ना करे। बड़ा आया रास्ता दो, बड़ा आया पहले खाना खिलाओ, बड़ा आया उसकी इज्जत करो, बड़ा आया उसकी तकरीम करो। अल्लाह की कसम, बड़ों की इज्जत करके आदमी बड़ा होता है। मेरे भाइयों, छोटों पर शफकत का मामला देखिए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा में, सहाबा के साथ कैसी शफकत। हम ना छोटों पर शफकत करना जानते हैं, ना बड़ों का अदब करना जानते हैं। सहाबा इकराम की तारीफ करते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर की तारीफ, उमर की तारीफ, उस्मान की तारीफ, बिलाल की तारीफ, खब्बाब की तारीफ, सुमैया की तारीफ, अम्मार की तारीफ, अल्लाहु अकबर। इन छोटों की तारीफ करो, इनके अच्छे कामों को सराहो, इनका हिम्मत बढ़ाओ। यही तो हमारी जमात की यूनिटी है, यही तो हमारी पॉलिसी है, छोटों के ऊपर शफकत करना, बड़ों के ऊपर अदब करना। हमारी जमात का हर आदमी मस्जिद के अंदर बैठा हुआ, यहाँ हर शख्स ना किसी से बड़ा है ना किसी से छोटा है, उससे बड़े लोग भी हैं, उससे छोटे लोग भी हैं। हर आदमी को मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ, अल्लाह ने आपको जिस मकाम पर रखा है, अल्लाह के वास्ते उसी मकाम पर रहिए, उस मकाम से ऊपर हटने की कोशिश मत कीजिए। इसलिए कि आदमी को अल्लाह ने जो मकाम दिया है, उस मकाम से ऊपर जाने की कोशिश करता है तो जमात में फितना होगा, और आप अगर अपने मकाम से नीचे होंगे तो इसमें आपका नुकसान होगा। आपसे जो छोटे हैं उनकी आप शफकत करें, उनके साथ मेहरबानी करें, और आपसे जो बड़े हैं उनका अदब व एहतराम करें। समाज और माशरे में ये चीज़ ख़त्म होती जा रही है। मेरे भाइयों, हम अपने बड़ों का अदब करें, बड़ों का एहतराम करें, छोटों पर शफकत करें, जमात के अंदर यूनिटी पैदा करें। इस तरीके से जमात के अंदर इत्तेहाद पैदा होगा। बातें बहुत सारी हैं, आज झूठ बोलना आम हो गया है, वादा खिलाफी आम हो गया है, ये सारी चीज़ें हमारे दरमियान हैं। हमारे शेख अब्दुलअज़ीम उमरी मदनी हफिज़ाउल्लाह ने बड़े प्यारे अंदाज में मामलात के ताल्लुक से फरमाया, ये सारी चीज़ें मामलात में आ जाती हैं। इंसान माशाअल्लाह देखे तो हज़रत जिब्रील याद आते हैं, माशाअल्लाह उसकी दाढ़ी, माशाअल्लाह जुब्बा, माशाअल्लाह नमाज, माशाअल्लाह रोज़ा, लेकिन मामलात, अल्लाहु अकबर। अल्लाह हिफाजत फरमाए। मेरे भाइयों, एक वक्त था, एक ज़माना था कि मुसलमान अगर ज़ुबान दे देता था तो लोग समझते थे ये मुसलमान की ज़ुबान है, कहते थे इससे हमको धोखा नहीं हो सकता है। लेकिन आज मुसलमान जब किसी को जुबान देता है, समझते नहीं भाई उसकी बात का भरोसा नहीं है। मेरे भाइयों, हमारी पहचान क्या हो गई है। अल्लाह के वास्ते हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कायनात के इमाम, हमारे नबी नबी रहमत, और आपकी उम्मत उम्मत रहमत है। हमारा हर काम दुनिया के हर इंसान से अच्छा होना चाहिए। मेरे भाइयों, आज मुसलमानों को मारा जा रहा है, कुचला जा रहा है, नीस्त नाबूद किया जा रहा है, उनके घरों पर बम बरसाए जा रहे हैं, उनके बच्चों को यतीम किया जा रहा है, उनकी बीवियों को बेवा किया जा रहा है, बहुत सारे मसाइल हैं। क्यों? अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सबसे अच्छा बनाकर पैदा किया था, आज हम सबसे बुरी जिंदगी गुजार रहे हैं। क्यों? इसलिए मेरे भाइयों,
हमारे अखलाक बदल गए हैं, हमारे किरदार बदल गए हैं, हमारी नीयतें बदल गई हैं, हमारे इरादे बदल गए हैं। मेरे भाइयों, आज वक्त का तकाजा है कि अपने आप को समझें, दीनी मजलिसों में शिरकत करें। ये उलमाए किराम के नूरानी चेहरे और इनके नूरानी बयान आपके जिंदगी को मुनव्वर कर देंगे, आपके दिल में इनकलाब पैदा करेंगे। यकीनन आप महसूस कर रहे होंगे आज के इस प्रोग्राम में शरीक होकर के कि आपने इस प्रोग्राम में शरीक होकर के अपने ईमान को कितना मजबूत किया। एहसास हुआ होगा, यही एहसास जिंदा करना है, यही एहसास हमारी कुव्वत है, यही एहसास हमारी ताकत है, यही एहसास हमारी पहचान है। जहां भी प्रोग्राम हो, अपनी ताकत के मुताबिक प्रोग्राम में शरीक हों, लोगों का साथ दें, लोगों की हिम्मत अफजाई करें, बुराइयों को नज़रअंदाज करें, नेकियों में उनका ताउन करें। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी जमात को नजर बस से बचाए, हासिदीन के हसद से बचाए, दुश्मनों के शर से बचाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें झूठ से बचाए, गीबत से बचाए, हसद से बचाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन वादा खिलाफी से बचाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे दिलों में उल्फत और मोहब्बत पैदा कर दे। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को जोड़ दे। ऐ अल्लाह हमारे दरमियान जो दूरियाँ हो गई हैं उन दूरियों को ख़त्म कर दे, नज़दीकियों में बदल दे। ऐ अल्लाह हमारी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा कर दे। ऐ अल्लाह यहाँ बहुत सारे लोग शरीक हैं, ऐ अल्लाह सबकी ख़ताओं को माफ़ कर दे, सबके गुनाहों को माफ़ कर दे। हमने देखा है 5 घंटे से हमारे बहुत सारे बुजुर्ग जिनके बाल सफ़ेद हो गए हैं, कमज़ोर हैं, नातवा हैं, लेकिन फिर भी अपने वलमा को सुनने के लिए बैठे हुई है। यकीनन उनके कमर में दर्द होगी। हम जैसे जवान लोग बैठ करके परेशान हैं, हमारे बुजुर्ग कितनी तकलीफ से बैठे होंगे। ऐ अल्लाह उन बुजुर्गों की गलतियों को माफ़ फरमा दे, उनके गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारे नौजवान, हमारे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे देखिए, दूध पीते हुए बच्चे कब से बैठे हुए हैं। यकीनन ये हमारी जमात की गैरत है मेरे भाइयों। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बच्चों को बेहतरीन सिला दे, इनको नेक बनाए, सालेह बनाए। हमारी ख्वातीन, हमारी माएँ और बहनें जो अपने कारोबार को छोड़ करके, अपने घर के तमाम मामलात को समेट करके अब मस्जिदों में आई हुई हैं उलमाए किराम के बयानात को सुनने के लिए, ऐ अल्लाह हमारी उन ख्वातीन की खिदमात को कबूल फरमा। मेरे भाइयों, देर रात तक जागना, उसके बाद जाना, घर का इंतज़ाम करना, खाना पकाना, लोगों को तैयार करना, ये वही लोग समझ सकते हैं जो लोग कर रहे हैं। यकीनन हमारी खवातीन की खिदमात बहुत ज़्यादा हैं, यकीनन हम खवातीन की खिदमात को कभी फरामोश नहीं कर सकते हैं। और जमात के अंदर जो निशात सानिया हुई है और आज लोग जो बड़े ही नूरानी चेहरे वाले नज़र आ रहे हैं, इसमें जहाँ वलमा का बहुत रोल है, वहाँ हमारे नेक खवातीन का, हमारी माँ और बहनों का भी बहुत रोल है। वो दुरूस में शरीक होती हैं और इल्मी माहौल में बैठती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जज़ाए खैर इनायत फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक हमको दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनत व फिल आखिरत हसना व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना अव अख़्ताना। रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहू अलल लदीना मिन क़ब्लिना। रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह वाफ़ु अन्ना واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Ya la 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 ya la ya la li la la Ya la ya la ya la ya la la li la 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 li la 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 li la la Ya la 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 ya la ya la la li la la Ya la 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 ya la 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 ya li la la Ya la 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 ya la ya la la li la la Ya la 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 ya la ya la li la la Ya la ya la ya la ya la la li la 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 li la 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 li la la ya la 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 ya la ya la la li la la ya la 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 ya la la